ट्रेनमध्ये अनोळखी महिलेशी ओळख पटवणे कुटुंबाला पडले महागात एका महिलेने सहा महिन्याचे मूल चोरले आणि पळून गेली हे प्रकरण रेल्वे स्थानकाच्या सीसीटीव्ही कै कॅमेरामध्ये कैद झाले पोलिसांनी आरोपीला अटक केलेली आहे सविस्तर वृत्त असे की नागपूर रेल्वे स्थानकावर एका कुटुंबाने आपल्या सहा महिन्याचा मुलगा बेपत्ता झाल्याची तक्रार घेऊन नागपूर रेल्वे पोलिसांकडे धाव घेतली मुलगा बेपत्ता झाल्याने रेल्वे पोलिसांमध्ये एकच गोंधळ उडाला होता प्रत्यक्षात उमाकांत इंगळे आणि त्यांची पत्नी अमरावतीमधील बडनेरा येथून नागपूरला रेल्वे प्रवास करत होते या प्रवासादरम्यान त्यांची ट्रेनमध्ये एक अनोळखी महिलेशी भेट झाली रात्री तीन वाजताच्या सुमारास इंगडे कुटुंबीय झोपले असता त्या महिलेने सहा महिन्याच्या चिमुरडीला घेऊन बेपत्ता झाली व वर्धा रेल्वे स्थानकावर उतरली पीडित कुटुंबाने नागपूर रेल्वे स्टेशन गाठतात त्यांनी रेल्वे पोलिसांशी संपर्क साधून घटनेची माहिती दिली पोलिसांनी रेल्वेच्या बोगीत बसवलेल्या सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात तपासले असता पिवळ्या रंगाची साडी घातलेली महिला एका मुलाला घेऊन उतरताना दिसली सीसीटीव्ही पूर्ण चेक करून त्या महिलेचा शोध घेऊन पोलिसांनी त्या महिलेला अटक केलेली आहे बाल चोरीच्या गुन्ह्यात पोलिसांनी पकडलेल्या महिलेचे नाव सूर्यकांता कोहरे असून ती मध्य प्रदेशातील बालाघाट येथील रहिवाशी असून पोलिसांनी आरोपी महिलेकडून त्या मुलाला घेऊन तिच्या पालकांचा ताब्यात दिलेला आहे या महिलेचा मूल चोरण्यामागचा मुख्य हेतू काय होता याचा तपास आता नागपूर पोलीस करत आहेत

आ, उमर 40 साल मूल रहवासी मुलताई जिला बैतूल की है और ये चार पांच दिन पहले ही जो अमरावती जिला है उसमें वरुण जो गांव है उसके नजीक एक छोटा सा गांव है पुसला वहां रहती है और फिर जो है उमाकांत अशोक इंगड़े उमर 30 साल ये रा, राजूरा बाजार तहसील वरुड़ का ही है ये जब ट्रेवलिंग कर रहे थे दस सात चौबीस को बडनेरा रेलवे में गाड़ी में तब वो ट्रेन में इनकी पहचान हो गई और जो फिर फैमिली है उमाकांत इसके साथ दो बच्चे थे इसमें एक छोटा महीने का छोटा बच्चा था इनका जब ये रात को एक पैतालीस को रात को नागपुर स्टेशन उतरे यहाँ पे वो चार बजे रात को सो गए और बच्चे को जो आरोपी महिला है सूर्यकांत का इसने सब ये सोने के बाद बाद बजे इनको बच्चों को भगाया आ, बाद में सीसीटीवी फुटेज जो ट्रेन में था हमने सारे सीसीटीवी फुटेज ले पांच छह टीम बनाई और ट्रेन में जो सीसीटीवी फुटेज उसमें मेमो जो गाड़ी है वर्धा से नागपुर और नागपुर से वर्धा आना जाना होता है तो उसमें इसका लोकेशन जो सीसीटीवी फुटेज ट्रेन के मिले अंदर ट्रेन में जो सीसीटीवी थे उसके मिले वहां से पता चला उसने ये गाड़ी की लास्ट मोमेंट मिनट समय रखी थी तो फिर वहां से ये ट्रेन का पता चला फिर हमारी टीम वहां पहुंची और वरुड़ गांव में हमने छोटा सा वरुड़ गांव है और ये जो वरुड़ गांव है अलग है ये आता है वर्धा डिस्ट्रिक्ट में तो वहां से गांव में पता चला कि भाई ने वहां किन लोगों से पैसे मांगे कुछ खाने पीने के लिए और अपने गांव जाने के लिए भी मदद मांगी वहां से फोन भी किया तो जहां जिस जिसम से फोन किया वो इसम भी पुलिस को मिल गया उन्होंने फिर वो पहुंची कि नहीं इसके लिए पुलिस के द्वारा हमने फोन करवाया तो वो जवाब मिला कि वो बाइक खुद बोली कि हाँ वो पहुंच गई है जो उसका गाँव है पुसला और जो वरुण गाँव जो है वहां क्या है वहां पे वो पहुंच गई थी फिर वो लोकेशन से पुसला गाँव हम टीम पहुंच गई पुलिस की और वो बच्चों को साथ में और आरोपी महिला को साथ में लेके हम आए हैं सर क्या कारण बताया है कि ये विधि त्रुटि महिला अभी-अभी पहुंची है आरोपी महिला उसको मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए पहले भेजा है और इसमें हम बहुत गहराई में तपस इन्वेस्टिगेशन करेंगे इसका मकसद क्या खुद को रखना था किसी को बेचना था या किसी को हैंडओवर करना था इसके साथ कौन लोग थे इसके हम उसका कस्टडी मानके कोर्ट से उसको ये सारा पूछताछ करेंगे और फिर वो निष्पन्न होगा सर ये बेहतरीन काम के लिए जीआरपी पुलिस ने की है इस काम के लिए पुछे...